नमस्कार दोस्तों, यूनिक सर्विस में आपका स्वागत है। दोस्तों हम आज आपके लिए लेकर आए हैं ओनिडा कंपनी का वॉशिंग मशीन जो फुली ऑटोमेटिक है। इसका मैकेनिज्म चेंज करना है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर का पेच खोल देंगे, साइड से जो पेच लगा रहता है। उसके बाद से हम क्या करेंगे, कवर खोलेंगे। कवर खोलने के बाद से जो प्रेशर स्विच का जो पाइप नीचे आया होता है, जो सेंस करता है प्रेशर स्विच को, उसको बाहर निकालेंगे ताकि ऊपर का कवर आसानी से बाहर निकल जाए। इसको आराम से खींच लेंगे, आसानी से आ जाता है बाहर। इसमें बॉन्ड लगा के चिपकाया जाता है। इस मशीन में आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रहा था तो इसका मैकेनिज्म ख़राब हो गया है। इसके बाद से हम क्या करेंगे, वायरिंग ढीला करेंगे। ढीला करने के बाद से हम ऊपर के साइड से खींच लेंगे इसको। यहाँ बंधा हुआ है वायर इसका। थोड़ा वायर ढीला करेंगे और खींच के ये प्रेशर स्विच का पाइप जो है हम लोग बाहर निकालेंगे। वो फंसा हुआ है, इसकी वजह से ऊपर नहीं आ रहा है। आराम से निकालेंगे इसको। अब इसको हम रख देंगे बाहर। इसमें 4 पेच बना रहता है ड्रम में। ये चारों पेच को खोलेंगे। इसी क्या होता है, ड्रम बाहर चला आता है। खुल गया। अब इसके ये सब चारों पेच खोलेंगे। उसके बाद ये बाहर आ जाएगा। फिर मशीन के लिटा के इसके पीछे बैक वाला कवर खोलेंगे, नीचे वाला, जहाँ से हमें मोटर वोटर सब निकलेगा। ये जितना ये पेच लगा हुआ है ये सब बाहर आएगा। इसमें मोटर भी बाहर आता है दोस्तों। बहुत आसानी से ये चलाता है बाहर। इसका बेल्ट उतार देंगे दोस्तों, ताकि पहले मोटर खोलें, उसके बाद से मैकेनिज्म खोलें। सारे पेच ढीला कर लें, उसके बाद बाहर पूरा बोल्ट जो भी लगा हुआ है सब खोल लें। इसके बाद से ये इसका ड्रेन मोटर का जो केबल निकला है उसको आसानी निकाल ले। पहले निकल गया, वो ये आसानी से बाहर आ जाएगा। कुछ इस प्रकार बाहर आ जाएगा। देखिए यह है मैकेनिज्म इसका। उसके बाद से हम इसका मैकेनिज्म लगाएंगे। जैसे लगा था वैसे ही फिट कर देंगे इसको। नीरा का मैकेनिज्म हम लेके आए फिट कर देंगे इसको। जैसे लगा था वैसे ही बैठा। नीचे की तरफ मोटर लगाने वाला होगा। जो खाली जगह रहता है वो नीचे की साइड से रहेगा। पहले गेयर बॉक्स बैठा है।
ड्रम टाइट कर लें दोस्तों। जैसे खोल लेते वैसे 4 पेच लगा के टाइट कर लें। उसके बाद से जैसे था वैसे ही फिट कर दें इसको। ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। अगर ड्रम कचरा हो तो धुल के ही लगाएं। ये ड्रम सर्विस हुआ था पहले, बिल्कुल साफ था। पल्सर बैठा दें। पल्सर का नट टाइट कर लें। उसके बाद चालू करके चेक कर लें दोस्तों। धन्यवाद, नमस्कार।